एक ऐसा रहस्यमय कुआं जिससे आज भी आती है चीखने और चिल्लाने की आवाज। उत्तर प्रदेश चकवाड़ गांव से एक स्थान है जहां के कुएं से आज भी आती है चीखने और रोने की आवाज। महाभारत काल में इस चकवाड़ को चक्कर देश के नाम से जाना जाता है, जहां पांडवों ने वनवास के टाइम में इसे एक ब्राह्मण के घर पे शरण ली थी। लेकिन यहाँ पर एक बकासुर नाम का राक्षस था जो हर रोज एक बलि मांगता है। जब भीम को इसके बारे में पता लगा तो भीम ने उसे युद्ध के लिए ललकारा और उसे हरा कर उसके नाक में नकेल डालकर इसी कुएं में फेंक दिया था और कुएं को हमेशा के लिए बंद कर दिया। लेकिन गाँव वालों का आज भी मानना है कि कुएं से आवाज आती है और वह राक्षस आज भी बलि मांगता है। आपका इसके बारे में क्या विचार है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।